वहाँ ठंडी हवा आ रही है, सूंघ रही है तो कहाँ से आ रही है। सुंदरी में और लगेंगे। सुंदरी जो लगा सुना। दक्षिणा दे छोड़िए दूध नहीं पड़ी और दक्षिणा को 11,000 बाबूजी कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। गाड़ी चला के कैसा लग रहा है? गाड़ी चला के सीख रहा हूँ, लेकिन गाड़ी आ जाएगी आ जाएगी। ये हमारा दोस्त है पंकज कुमार, ये बाबूजी की ओरी शादी और इनने नई गाड़ी निकाली है ब्रेजा, जो कि आप लोगों ने देख ही लिया। और गाड़ी चलाना आता नहीं है, और इनको गाड़ी चलाना आता नहीं है। हम मास्टर हैं, ये स्टूडेंट, हम सिखा रहे हैं इनको। सिखा रहे हैं। और ये कुछ बाहर का तो आपको दिखाई दिया, ये अभी आपको मैं अंदर का, ये देखिए गाड़ी बंद कर दी है। अंदर का इंटीरियर दिखाता हूँ। ये इसका इंटीरियर है, एसी वेंट और म्यूजिक प्लेयर सिस्टम, इंफोटेनमेंट। ये बाबूजी ये सुजुकी की बैजिंग, ये सुजुकी की बैजिंग पन्नी नहीं निकाली, भी निकालेंगे। 2 एयर बैग हैं, एक यहाँ पर है एक यहाँ पर है।
और यहाँ पर ये लाइटिंग वगैरह है पूरी। सन ग्लास होल्डर भी है यहाँ पर, ऐसे बंद हो जाता है, ऐसे खुल जाता है। इसमें शीशा नहीं दिया हुआ, इसमें शीशा नहीं दिया हुआ, इसमें शीशा दिया हुआ है। ये पीछे को देख सकते हैं आप। यहाँ पे भी लाइट है मुंह देखने के लिए। ड्राइवर के लिए कुछ भी नहीं, ड्राइवर ऐसे ही सीख रहा है ना अभी, इसलिए। मैं आपको पीछे खोलिए नाला, सारे लॉक खुलते हैं इससे, ऊपर वाली से बंद होते हैं। और इसमें जगह भी काफी है, जैसे कि ये तो मैंने बहुत पीछे कर रखी थी सीट। ये ड्राइवर सीट है, ये देखिए, ये मेरे सर से भी बहुत ऊपर है और यहाँ से भी बहुत दूर है। पीछे का स्पेस भी बहुत है। अब इस गाड़ी में ऐसे पकड़ने वाला दे दिया है, बढ़िया। पीछे भी इसमें बहुत जगह है। ये इसका टायर है, सेम वही टायर है, अलॉय नहीं है इसके अंदर। ये ब्रेक कौन खोलेगा?